तो फाइनली दोस्तों, अगर आप लोग की भी साउंड क्वालिटी कुछ इस टाइप की कम है तो गाइस आपके लिए भी समस्या हो सकती है। जैसे कि आप लोग को लगता है कि मेरा स्पीकर खराब है तो आपको दुकान पे जाना चाहिए, तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है। आज भाई मैं आपको फोन के अंदर एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे आपकी साउंड क्वालिटी भाई इसकी डबल हो जाएगी। तो भाई आप लोग भी कहेंगे वाह भाई क्या और भाई ये सेटिंग अगर आपके फोन में भी भाई काम ना करे तो आप लोग मेरी वीडियो को डिसलाइक या अनसब्सक्राइब बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली भाई हम लोग वीडियो में जरा भी देरी ना करते हुए चलते पहले हम लोग फटाफट से अपनी वीडियो की ओर। और भाई आप लोग बने रहिए हमारी पूरी वीडियो के लास्ट तक, क्योंकि भाई हम लोग आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। तो भाई चलते भाई वीडियो को देरी ना करते हुए फटाफट हम लोग अपनी वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बता दिया, तो भाई फाइनली तो आपको जब भाई देर ना करते हुए सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग ओपन कर लेनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद भाई थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद भाई आपको यहाँ पे सेटिंग मिल जाएगी, एडिशनल सेटिंग यहाँ पे। तो गाइस आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे करेंगे तो गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। गाइस यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन क्लियर स्पीकर। तो गाइस इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे लिखा हो गया क्लियर स्पीकर प्ले ए 30 सेकेंड ऑडियो एंड क्लियर साउंड। तो गाइस इस पर आपको क्लिक करते ही गाइस आपको 30 सेकंड का एक ऑडियो मिलेगा जिससे आपका फ़ोन क्लियर होगा। तो फाइनली गाइस इस पर आप लोग इस पर टैप कर देंगे तो गाइस आपको तो फाइनली गाइज मेरा ये प्रोसेस क्लियर हो चुका है। तो अब गाइज मेरे देखिए जो भी मतलब स्पीकर के अंदर गंदगी या फिर जो भी था वो गाइज मेरे दोनों स्पीकर से बिल्कुल साफ हो चुका है। तो फाइनली गाइज अंदर के जो इसकी फीचर है गाइज वो भी बिल्कुल साफ हो चुके हैं। तो गाइज अब इसमें कोई भी वायरस ऐसा नहीं है जिसकी वजह से आपके साउंड पे या ऑडियो पे इफेक्ट पड़ेगा। तो गाइज अब देखिए आपका साउंड क्लियर है। और गाइज अब आप लोग कोई भी गाना प्ले करेंगे तो उसकी डबल लाउड आवाज़ में ही बजेगा। तो गाइज ये चीज़ रियल है गाइज, ये कंपनी का खुद का है गाइज, कोई भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है। तो फाइनली गाइज अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो में नया है तो भाई वीडियो को जरूर से लाइक कर देना और चैनल पे नए तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। जरा भी देर ना करना, भाई घंटी बजा देना ताकि जो मेरी अगले नेक्स्ट वीडियो है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो हम मिलते हैं भाई अगले नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए भाई गुड बाय। और भाई एक बात और, अगर भाई आपका जो भी फ़ोन हो भाई अगर आपके फ़ोन में सेटिंग ना मिले तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में अपने फ़ोन का मॉडल और नाम लिख देना। मैं आपको ज़रूर भाई बता दूंगा कि आपके फ़ोन में वो सेटिंग किस नाम से है, क्योंकि भाई मेरे फ़ोन में तो भाई इसी नाम से है, क्लियर स्पीकर से नाम से। तो फाइनली गाइस देखिए ज़्यादा देर ना करते हो भाई, देख लिए आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो फाइनली गाइस हम लोग मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। और भाई वीडियो पे आप लोग अगर नए हैं तो भाई जैसे उन्हें बता ही दिया, अगर हम वीडियो पे नए हैं तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम लोग भाई अगर सब्सक्राइब नहीं करो तो भाई हम लोग नहीं मिल पाएंगे अगली बार। तो हम मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई नमस्कार।